السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، میں آپ تمام کے تمام بچوں کا اور بڑوں کا استقبال کرتا ہوں، آپ کو ویلکم کرتا ہوں ہمارے پروگرام. ہم آج ایک بہت ہی پیاری اور اہم بات سیکھنے والے ہیں، اور وہ ہے معاف کرنا اور معافی قبول کرنا. کیا ایسا کبھی آپ کے ساتھ ہوا ہے کہ کسی نے آپ کے دل کو دکھایا اور دل میں تکلیف ہوئی، کسی کی کوئی بات آپ کو بری لگی، ایسا ہوا؟ کبھی سیڈ ہوئے ہیں آپ؟ ہوئے ہیں؟ آپ بھی ہوئے ہیں؟ آپ بھی ہوئے ہیں؟ کبھی سیڈ ہوئے ہیں؟ کبھی ناراض ہوئے ہیں؟ ناراض ہاں ہوئے ہیں؟ ہاں نہیں ہوئے، کبھی بھی نہیں ہوئے، کبھی تو ہوئے ہیں. بالکل صحیح. آپ سب کے ساتھ بھی ہوتا ہوگا کہ کبھی نہ کبھی دل دکھتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، اور تکلیف کوئی نہ کوئی پہنچاتا ہے، ہے نا؟ اب سوال یہ ہے کہ کوئی ہمیں تکلیف پہنچائے تو ہم کیا کریں؟ تو میں آپ کو ایک بہت پیاری چیز بتانے والا ہوں جو ہم سب کو کرنا چاہیے، اور وہ ہے forgiveness. معاف کر دینا چاہیے. معاف کر دینے سے بہت سارے فائدے ہوتے ہیں، لیکن سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا دل خوش ہو جاتا ہے. ہاں، آپ کا دل سیڈ نہیں رہتا ہے. وہ کیسے ہوگا؟ میں آپ سب کو وہ انشاءاللہ فارمولا بتانا چاہتا ہوں، اور کرنے سے فائدہ کیا ہوگا وہ بھی ہم دیکھیں گے. سب سے پہلے یہ جاننا ہوگا کہ معاف ہم کریں تو کیوں کریں، معاف کریں تو کیوں کریں، کیا فائدہ ہوتا ہے معاف کر کے. تو معاف کرنے میں سب سے بڑا فائدہ کیا ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے؟ سب سے بڑا فائدہ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کسے معاف کرتے ہیں؟ جو معاف کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں معاف کرتے ہیں. یہ بتاؤ، ہم لوگ سب جو ہیں وہ ہم لوگ پرفیکٹ ہیں کہ ہمارے اندر کمی ہے؟ کمی ہے، کوئی مسٹیک ہے ہمارے اندر؟ ہم لوگ پرفیکٹ ہیں، پرفیکٹ ہیں. آپ لوگ سب پرفیکٹ ہیں، بچے ہیں آپ لوگ سب. آپ کے اندر کوئی کمی ہے کہ نہیں ہے؟ ہے سب میں ہے، سب میں ہے. کل ابن آدم خطا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی حدیث ہے، سارے آدم کی اولادوں سے خطائیں ہوتی ہیں، مطلب مسٹیک ہوتی ہے، سب سے ہوتی، غلطیاں ہوتی ہیں سب سے ہوتی ہیں. تو جب ہم سے غلطی ہوتی ہے ہم اللہ سے کیا چاہتے ہیں؟ اچھا چاہتے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ سے کیا چاہتے ہیں؟ کہ اللہ تعالیٰ ہماری غلطی پہ ہماری پکڑ کرے. ہم چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں پکڑے، اللہ تعالیٰ ہمیں بہت سزا دے. چاہیے ایسا؟ اللہ تعالیٰ میری ہر غلطی کو پکڑ. ہم چاہتے ہیں اللہ سے. ہاں، کیا چاہتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ سے بتاؤ؟ چاہتے ہیں ہم اللہ ہمیں معاف کرے. کیوں؟ تاکہ جو عذاب ہے ہم لوگ کے اوپر نہیں آنا چاہیے، تاکہ عذاب نہ آئے اور ہم لوگ بچ جائیں، اور ہم لوگ شیطان کے بھڑکاوے سے دنیا میں بچے، اور دنیا میں آخرت میں عذاب سے بچے، سزا سے بچے. کیونکہ جو کریں گے وہ ملے گا نا. ہاں، تو اللہ تعالیٰ سے ہم کیا چاہتے ہیں؟ اچھا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں. ہم اللہ تعالیٰ سے چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کریں. اب ہم تو چاہتے ہیں اللہ ہمیں معاف کرے، لیکن ہم کسی کو نہیں معاف کریں گے. یہ صحیح بات ہے کہ غلط بات ہے؟ کیوں کیوں غلط ہے؟ ایک رول رکھو نا، فکس رول، ایک رول رکھو. یا تو معاف کرو، اللہ تعالیٰ بھی معاف کریں گے، یا تو نہیں معاف کرو. معاف رول فکسڈ ہونا چاہیے، رول چینج نہیں ہونا چاہیے. آپ کے لیے الگ رول، دوسروں کے لیے الگ رول، ایسا تھوڑی ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم لوگ کو معاف کریں گے کیونکہ ہم لوگ معاف کریں گے تو ہی. ہاں، لیکن سوال کیا ہے؟ ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کریں، تو ہمیں بھی تو دوسروں کو معاف کرنا پڑے گا. اگر ہم دوسروں کو معاف نہیں کریں گے، ہم لوگ کو معاف کریں گے تو ہم لوگ کو دوسرے لوگ کو بھی معاف کرنا پڑے گا. اللہ تعالیٰ معاف کریں گے یا نہیں کریں گے وہ ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ میں آپ کو رول بتاتا ہوں، رول آپ لوگ رول یاد رکھو. ہاں، سب بچے رول یاد رکھو، رول ہے یہ. رول کیا رول ہے آپ کو معلوم ہے؟ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لا يرحم لا يرحم. ریپیٹ کریں گے، من لا يرحم لا يرحم. جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جائے گا. جو رحم نہیں کرتا اس پہ رحم نہیں کیا جائے گا. مطلب آپ دوسروں پر رحم کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کریں گے، ہے نا؟ ولا يغفر من لا يغفر.
वला यग़फ़रु मन ला यग़फ़रु, जो माफ नहीं करता उसे माफ नहीं किया जाएगा। रिपीट करेंगे, जो माफ नहीं करता उसे माफ नहीं किया जाएगा। क्या रूल है? एक ही रूल रहेगा, जो माफ नहीं करता उसे माफ नहीं किया जाएगा। जो माफ नहीं करता उसे माफ नहीं किया जाएगा। वला युफा मन लम याफुआ, वला युफा मन लम याफुआ, जो अफू नहीं करता, दरगुजर नहीं करता। दरगुजर का मतलब मालूम है? दरगुजर, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दरगुजर? अफू करना, ओवरलुक करना इंग्लिश में कहते हैं। व्हाट इज द मीनिंग, क्या मतलब मालूम है? कौन बता सकता है? कभी कभार है ना, किसी से कोई गलती होती है, उसको छोड़ दो, देखो ही मत, दरगुजर करो। मतलब कोई गलती हुई ना, अब तुम हर गलती बारीक से बारीक चीज पकड़ोगे कि हाँ बारीक से बारीक चीज मैं पकड़ू, स्मॉलेस्ट थिंग नहीं छोड़ूंगा मैं। तो ये क्या है? ये दरगुजर नहीं कर रहा है कोई। दरगुजर करेंगे तो अल्लाह ताला हमारे साथ दरगुजर करेंगे। हाँ, इस हदीस को उमर बिन खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु ने बयान किया, और इस हदीस को शेख अल्बानी ने अपनी किताब अदबुल मुफरद में बताया कि हदीस ऑथेंटिक है, कन्फर्म्ड है, ये हसन सनद से है। तो पहला फायदा क्या है जब हम माफ करते हैं? तो पहला फायदा क्या है? अल्लाह ताला हमें माफ करते हैं। जब हम लोगों को माफ करते हैं, अल्लाह ताला हमें माफ करते हैं। आपको चाहिए ना अल्लाह ताला माफ करे, तो आप क्या करोगे? माफ करूंगी इंशाल्लाह। माफ करने में कई चीजें होती है, जैसे मिसाल के तौर पर कभी किसी का धक्का लगाया, कभी ऐसा हुआ है किसी ने आपको चिढ़ाया, कभी ऐसा हुआ कि आपको गेम खेलना है, कोई आपको गेम नहीं खिला रहा है, कभी ऐसा हुआ कि आप गेम खेलने जा रहे हो और किसी ने आपकी गेम ले लिया, अब वो खेल रहा है आपके पास से गेम ले लिया, है ना? हाँ, कभी ऐसा होता है कि किसी ने आपके टॉय को तोड़ दिया। हाँ, तो बहुत सारी चीजें बच्चों की दुनिया में भी होती है। हाँ, अब बड़े जब हो जाते हैं ना तो वहां पर भी बहुत सारी चीजें होती है। क्या आपको पता है कितने सारे लोग झगड़ा करते हैं, मारपीट करते हैं? हाँ, कितने सारे लोग कोर्ट में केसेस लड़ते हैं, कितने सारे लोग कोर्ट में केसेस लड़ते हैं, कितने सारे जंग हो जाती, वॉर बैटल होती, खून खराबा होता है, इसलिए क्योंकि माफ नहीं करूंगा मैं नहीं माफ करूंगा। कितने सारी ऐसी चीजें होती है जिसके अंदर बहुत जरूरी है कि हम लोग माफ करें। पहला फायदा क्या है? अल्लाह ताला हमें माफ करेगा। सूरह नूर की आयत है, सूरह नंबर 24 आयत नंबर 22, अल्लाह ताला ने फरमाया वलियाफु वलियस्फहु अला तुहिब्बूना अन यग़फिरल्लाहु लकुम, माफ करो और दरगुजर करो। क्या तुम ये नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ करे? हाँ, क्या तुम ये नहीं चाहते कि अल्लाह तुम्हें माफ करे? ये हो गया पॉइंट नंबर वन। तो अब हम लोग एक मिसाल लेते हैं। मान लो ये है ए और ये है बी। बी ने ए को परेशान किया। हाँ, अब ए क्या करे? ए बोल रहा है अगर मैं माफ करूंगा तो ये आके मारता रहेगा मुझे, तो मैं क्या करूं? आप लोग बताइए, ए का प्रॉब्लम सॉल्व करो। चलो, ये रियल लाइफ है, ऐसे होता है लाइफ में, है ना? ऐसा होता है कि नहीं, कोई कोई बच्चा है दूसरे को ट्रबल कर रहा है, ट्रबल कर रहा है, तो क्या करना चाहिए? माफ कर देंगे? वो बोलते हैं माफ कर दूंगा, फिर वो मुझे बार बार ट्रबल करता रहेगा। माशाल्लाह, ये बहुत अच्छी चीज है। लेकिन माफ करने के अंदर मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा, आप बच्चों से। हाँ, और ए जाके इनको सिखाएंगे कि मुझे मत मारो, अल्लाह ताला गुना देंगे, तो ये बिल्कुल सही। माशाल्लाह, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब, बहुत अच्छा जवाब। ए जाकर बी को समझाएगा कि बी मत मारो मुझे, क्योंकि तुम दुनिया में मुझे परेशान कर सकते हो, लेकिन आखिरत में अल्लाह ताला तुम्हें इसकी सजा देंगे। हाँ, तो ये क्या गलत है? समझाना गलत है? नहीं। हाँ, माफ करना चाहिए या समझाना चाहिए? समझाना चाहिए। या माफ करना चाहिए? समझाना चाहिए या माफ करना चाहिए? बिल्कुल सही जवाब, समझाना भी चाहिए और माफ भी करना चाहिए। आपका हाथ स्माइली होते जा रहा है। समझाना भी चाहिए और माफ भी करना चाहिए। अच्छा, क्या उसको समझाए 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 नहीं समझ रहा है, तो क्या जाकर कुछ कर सकते हैं कि कोई बड़े हैं यहाँ पर, यहाँ पे टीचर है मिस्टर जेड, उनको समझाए, सर ये जो बॉय बी है ना, ये मुझे बहुत ट्रबल कर रहा है,
ये ऐसे ऐसे करके मारता है, कभी जाके उनको बोल सकते हैं सर प्लीज उसको समझाइए? क्योंकि कभी कभी बच्चा दूसरे बच्चे को समझाए तो नहीं समझ में आता है, लेकिन कोई बड़ा समझाए तो समझ में आ जाता है। तो ये कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं करना चाहिए। बात बात में कुछ लोग होते हैं ना कंप्लेन बॉक्स होते हैं, कुछ बच्चे बात बात में आके कंप्लेन कंप्लेन कंप्लेन, देखा है आप लोगों ने? वैसे भी नहीं बनना चाहिए आपको, मैं कंप्लेन बॉक्स बनने की ट्रेनिंग नहीं दे रहा हूँ। ज्यादा मारेगा तभी नहीं, कभी कुछ हो समझ नहीं रहा है, आपने समझाया नहीं समझ रहा है तो जाके कंप्लेन करो। हाँ, और आपको मैं एक बात बताता हूँ, इस्लाम ने इजाजत दी है, कुरान की आयत है सूरह नहल की, सूरह नंबर 16 आयत नंबर 126, अल्लाह ताला ने फरमाया वइन आकबतुम, अगर वो तुम्हें तकलीफ दे, अगर वो तुम्हें तकलीफ दे फआकिबु बिमिस्ली मा उकिबतुम बिही, तो तुम भी उन्हें तकलीफ दे सकते हो उतना जितना उन्होंने तुम्हें तकलीफ दी। इन्होंने 1, 2, 3 तकलीफ दी, फआकिबु तो तुम भी उन्हें तकलीफ दे सकते हो बिमिस्ली मा उकिबतुम बिही जितना उसने तकलीफ दी। 1, 2, 3 कितना कर सकते हैं? इन्होंने 1, 2, 3 किया, रिटर्न में आप 1, 2, 3 उतना कर सकते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने आगे क्या फरमाया सुनो, वला इन सबरतुम, लेकिन अगर तुम सब्र करो, अगर तुम सब्र करो लहुआ खैरुल सबरीन, लहुआ खैरुल सबरीन, तो सब्र करने वालों के लिए अच्छा है, बेहतर है। होता क्या है मालूम है, ए ने बी को 3 बार मारा, 1, 2, 3, बी को गुस्सा आ जाता है, बी जाके उसे 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 बार मारता है, फिर इसको गुस्सा आ गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 फिर इसको गुस्सा आ गया 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 लास्ट में क्या होता है मालूम है, दोनों के दोनों कब्रों में पहुंच जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल कातिल वल मक्तूल, जो कातिल होता है ना, कातिल यानी कौन, कत्ल करने वाला, कत्ल यानी मारने वाला, और मक्तूल यानी जिसका कत्ल हुआ, दोनों जहन्नम में जाएंगे, दोनों जहन्नम में जाएंगे। सही बुखारी की हदीस है। क्यों जहन्नम में जाएंगे दोनों? दोनों एक ने कत्ल किया, दूसरे का कत्ल हुआ, इसने फाइनली उसको मार दिया। हाँ, लेकिन अगर इसको चांस मिलता तो ये उसे मार देता, तो दोनों के दोनों कहां जाएंगे, जहन्नम में जाएंगे। तो अल्लाह ताला क्या फरमाया, वला इन सबरतुम, अगर तुम सब्र कर लो, अगर ये जो उसने 3 मारा ना 1, 2, 3 अगर ये जाके समझाया कर नहीं देखो ए ऐसा नहीं करो तुम गलत है ये, हाँ अल्लाह को जवाब देना है, टीचर को बोला चलेगा, हाँ समझाए और अल्लाह से दुआ करो ए अल्लाह ए को हिदायत दे दे, ए अल्लाह ए को हिदायत दे दे, ए अल्लाह ए को हिदायत दे दे, ए को अच्छा बना दे, नेक बना दे, उसे गलत चीज से बचा, उसे हिदायत दे दे। अगर इसको हिदायत मिलेगी ये नेक बन जाएगा तो अच्छा है कि नहीं है इसके लिए? अच्छा है। अच्छा हाँ हाँ अच्छा है। सोचो अगर कोई आके आपको परेशान कर रहा है 1, 2, 3 क्या करोगे? पहले तो आप सैड हो जाएंगे, हाँ और माफ करेंगे, समझाओ उसको, उसको समझाओ, टीचर को जाके बोल सकते हो, आप अल्लाह से दुआ कर सकते हैं, अलाउड है। याद रखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के और मजलूम की बद्दुआ में पर्दा नहीं है, जिस पे जुल्म किया गया ये मजलूम है, मजलूम का मतलब जिस पे जुल्म किया गया, जिसने जिसके साथ किसी ने गलत किया, हाँ तो क्या होता है उसके और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं है, मतलब अल्लाह ताला इसकी दुआ डायरेक्टली सुनते हैं। किसकी दुआ? जिस पे जुल्म हुआ ना अल्लाह उसकी दुआ डायरेक्टली सुनते हैं, अल्लाह ताला बहुत सुनते हैं उसकी दुआ को, उसकी बहुत कबूलियत है अल्लाह के नजदीक उसकी दुआ की। तो ये दुआ करके क्या करें, अल्लाह इसको हिदायत दे दे, क्योंकि अगर ये बुरा बन गया और बुरा, कुछ लोग क्या करते हैं ना अल्लाह इसको सजा दे, अब ये और बुरा बन गया तो और इसको परेशान करेगा ना। हाँ तो ऐसा लोगों के खिलाफ मत दुआ करो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे? रहमतुल लिल आलमीन। अगर जिन लोग किसी का बुरा बुरा दुआ करेंगे तो जल्दी पहुंच जाता है अल्लाह के पास। जरूरी नहीं है, कई सारे बुरे लोग बहुत लंबी जिंदगी जीते हैं। हाँ
जल्दी नहीं पहुंचते। अरे ये कहना क्या जो है अभी ये बी ए ने बी को मारा हाँ। तो बी को ना मारना नहीं चाहिए जो आप बोले मारना नहीं चाहिए लेकिन उसको ना समझाना चाहिए और क्योंकि अगर उसने तीन बार ही इसने तीन बार मारा इसने भी तीन बार मारा लेकिन इसने अगर जोर से मारा और तो इसको और गुना मिलेगा ना। हाँ यही तो खतरा है मालूम है क्या ये बहुत डेंजरस चीज होती है कि इसने इसने एक वन टू थ्री मारा तो ये रिटर्न में वन टू थ्री करे मुश्किल है। कभी कभी क्या होता है इसको बहुत गुस्सा आया तो वन टू थ्री थ्री मारा लेकिन बहुत जोर से मारा हाँ तो कैसे करेंगे मेजर। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई वीक होता है कोई स्ट्रांग होता है स्ट्रांग जो है ना उसने वन टू थ्री जोर से मार दिया तो उसे गुनाह हो जाएगा। कुरान की आयत क्या है फईन आकब तुम अगर वो तुम्हें तकलीफ दे तो तुम उन्हें दे सकते हो बिमिस्लिमा ओकिब तुम भी वलाइन सबर तुम हाँ अगर तुम सब्र करो तो वो बेटर है सब्र करो तो बेटर है या मारोगे तो बेटर है सब्र करो सब्र करेंगे तो क्या मिलेगा हमने इन्हें माफ किए अल्लाह ताला हमें माफ करेगा। अच्छा अभी मैं बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ किसी के लिए बुरी दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल नहीं करते ना बुरी दुआ करेंगे ना अगर ये याद रखो बच्चों अगर इसके ऊपर जुल्म हुआ ना ए ने बी पे जुल्म किया ना अगर बी को ये बात बहुत बुरी लगी और उसने अल्लाह से दुआ की अल्लाह ए मुझे परेशान कर रहा है अब अल्लाह तू उसके ऊपर सजा भेज दे हाँ तो इसके लिए बहुत खतरे की बात है क्योंकि अल्लाह ताला हो सकता है इसके ऊपर सजा भेजेगा हाँ हो सकता है सजा आ जाएगी तो डरना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इत्तकु दावतल मजलूम मजलूम की बद्दुआ से बचो वही कहना काफिरन चाहे वो कोई गैर मुस्लिम ही क्यों ना हो हाँ कोई नॉन मुस्लिम ही क्यों ना हो फैना लैसा दूनहा हिजाबन क्योंकि उसके और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं होता हाँ तो मतलब क्या करना चाहिए बद्दुआ से बचना चाहिए जुल्म करने से डरना चाहिए क्योंकि जुल्म करेंगे तो कहाँ जुल्म करेंगे मालूम है। स्टोरी सुनो क्या होता है मालूम है यहाँ पे दुनिया में इसने ए को मारा वन टू थ्री हाँ और दुनिया में कुछ इंसाफ नहीं हुआ लेकिन कयामत के दिन ये आएगा और कहेगा ए अल्लाह उसने मुझे मारा था वन टू थ्री और मैंने कुछ भी बदला नहीं लिया था तो अल्लाह ताला उसको बदले में क्या देंगे मालूम है क्या देंगे कौन बताएगा क्या होगा मालूम है इसकी निकियां होगी ना निकियां निकियों में से पूरी नहीं जितना मारे उतनी मिलेगी तीन की जगह तीस मारते वन टू थ्री फोर फाइव मारते तो उतना मिलता सिक्स सेवन भी मारे तो उतना मिलता एट नाइन भी मारे तो उतना मिलता और अगर इसके पास निकियां नहीं है तो वन टू थ्री फोर फाइव इसके गुना उसके ऊपर आएंगे गुना इसके उसके ऊपर आएंगे मारेगा नहीं मारने की बात नहीं हो रही वहां पे गुना होंगे और फाइनली गुना ज्यादा हो गए तो ये जहन्नम की आग में जा सकता है और इसको बदले में मिलके जन्नत जा सकता है। तो क्या होगा अल्लाह ताला पूरा के पूरा इंसाफ करेंगे अल्लाह ताला पूरा के पूरा इंसाफ करेंगे। तो बच्चों जुल्म करोगे अगर करे तो क्या होगा कहां पे देना पड़ेगा आखिरत में कयामत के दिन देना पड़ेगा कैसे देना पड़ेगा क्योंकि अभी अभी वो ग्रीन वाले ने इसको मारा तो ग्रीन वाले ने इसको मारा तो उसके गुड डीड्स जितनी बार उसने मारा उसके उतने गुड डीड्स इसके पास चल जाएगी लेकिन अगर इसके पास गुड डीड्स है ही नहीं बैड डीड्स है पूरे तो इसके जो भी बैड डीड्स है उतने बैड डीड्स उसके पास चल जाएंगे। समझ गए आप लोग हाँ सब बच्चे समझ गए हाँ ओके और अगर कोई आपके साथ करता है तो आप माफ करेंगे तो क्या होगा अल्लाह ताला हमें माफ करेंगे। अब मैं आपको एक बात इंपॉर्टेंट हदीस सुनाने वाला हूँ ये हदीस सही मुस्लिम में है अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुफ्तहु अबवाबुल जन्ना जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। मैं सवाल पूछने वाला हूँ जो सही जवाब देगा उनको चॉकलेट मिलने वाली इंशाल्लाह। जन्नत के दरवाजे यौमल इस्नैन व यौमल खमीस मंडे के दिन और थर्सडे के दिन कौन से दिन खोल दिए जाते हैं मंडे और थर्सडे। कौन से दिन मंडे है और थर्सडे। अच्छा ये बताओ कौन से महीने में जन्नत के दरवाजे खुले हुए होते हैं मालूम है आपको रमजान। कौन से महीने में रमजान जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं रमजान रमजान के महीने में है ना फुल मंथ जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। बाकी के 11 महीने में कौन से दिन खोले जाते हैं मंडे एंड ट्यूसडे थर्सडे मंडे एंड थर्सडे यौमल इस्नैन व यौमल खमीस हदीस सही मुस्लिम में है। अब सुनो आगे क्या होता है
فَيُغْفَرُ لِكُلِّ عَبْدٍ لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْءٍ, ہر وہ بندہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا اسے معاف کیا جاتا ہے. ہر وہ بندہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا اسے معاف کیا, کسے معاف کیا جاتا ہے؟ جو شریک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ ان لوگوں کو معاف کیا جاتا ہے. کسے معاف کیا جاتا ہے؟ شریک نہیں کرتے. الا سوائے رجلن کانت بینہ وبین اخیہ شہنا, سوائے وہ دو لوگوں کے جن کے دلوں میں ایک دوسروں کے لیے برائی ہے, جن کے دل میں ایک دوسرے کے لیے برائی ہے. یہ بہت ناراض ہے, بولنے تم نے مجھے تکلیف پہنچائی. یہ بولتا ہے میں تمہیں پہنچاؤں گا, تم نے مجھے تین مارے, میں چار ماروں گا, میں پانچ ماروں گا, میں چھ ماروں گا. الا رجلا کانت بینہ وبین اخیہ شہنا, سوائے وہ دو لوگوں کے جن کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے برائی ہے, یہ دونوں کام کے گناہ معاف نہیں ہوتے. سب وہ لوگوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے, یہ دو لوگوں کے نہیں ہوتے. ان کے لیے کہا جاتا ہے انذروا ہذین حتى یصطلحا, ان دونوں کو میٹر پینڈنگ رکھو. ان کا میٹر پینڈنگ کا مطلب کیا ہے؟ بعد میں کریں گے ان کا سالو. حتى یصطلحا, یہاں تک کہ یہ دونوں آپس میں صلح نہ کر لے, یہاں تک کہ دونوں آپس میں سالو نہ کر لے. ہاں, اب یہ حدیث سے کیا سیکھیں, کیا سیکھیں کہ منڈے آئے گا یا تھرسڈے آئے گا سب توحید والوں کے گناہ معاف ہوں گے, یہ دو لوگوں کے گناہ معاف نہیں ہوں گے. تو کیا کریں گے آپ لوگ بتائیے؟ لوگ دونوں سالو کریں گے آپس میں, میٹر سالو کریں گے, نہیں پینڈنگ رکھ دیں گے. لوگ پینڈنگ رکھیں گے پھر سالو کریں گے, نہیں پینڈنگ رکھ دیں گے سالو کریں گے. دونوں سالو کریں, ہے نا؟ اگر سالو نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا. اچھا بولو, اگر یہ دو میں سے ایک آپ ہو تو آپ کیا کرو گے؟ نہیں, سالو کرنے نہیں کہا گیا ہے, غور کرو. آپ کے دل میں یہ نہیں ہونا چاہیے, آپ اسے وائپ کر دو. اپنے دل کا تو آپ خیال رکھو, بنا دو اس کو اسمائلی, یہاں بھی اسمائلی, یہاں بھی اسمائلی, ٹھیک ہے؟ پھر اس کو سمجھائیں گے, بولیں دیکھو ایسا نہیں کرتے, تمہارے گناہ معاف نہیں ہو رہے ہیں. منڈے تھرسڈے سب لوگوں کے گناہ معاف ہوتے ہیں, تمہارے معاف نہیں ہوتے. اور پتہ ہے گناہ سب جو جمع ہوں گے نا, جمع, ہاں, چھوٹی چھوٹی لکڑی جمع ہو کے بہت بڑی آگ لگ سکتی ہے. ہاں, ہر دن کچھ نہ کچھ گناہ ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے ہیں؟ ہوتے ہیں. اس کے کچھ بھی گناہ معاف نہیں ہو رہے ہیں, کیونکہ یہ معاف نہیں کرنا چاہتا ہے نا. تم تو معاف نہیں کرنا چاہتے, تم تو اپنے دل کو ایسا بنا کے رکھنا چاہتے ہو, تم چاہتے ہو اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے. تم نہیں معاف کر رہے ہو, تم چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کرے. ہاں, کیا بولتے ہو؟ تو اس کے گناہ پینڈنگ ہے, جمع ہے. فائنلی اللہ کے پاس جب جائے گا نا, ایسے جائے گا, تو اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر وہ سارے گناہ اس کے پاس سامنے آئیں گے. ہاں, اچھا لگ رہا ہے؟ کتنا پرابلم ہوگا نا قیامت کے دن, ہو سکتا ہے جہنم کی آگ میں چلے جائے. اس سے بیٹر کیا ہے دنیا میں؟ معاف کر دو. دنیا میں معاف کر دو, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا, اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا. دونوں طرف اسمائلی, اونلی اسمائلی, نو فراؤن. آپ کے اس میں فراؤن ہے, ابھی کیا کریں گے؟ چینج کر لوں. اچھا چلو, ایک گیم کھیلیں گے ابھی, دل کی گیم ہے, دل کی گیم, ایکٹیویٹی, گیم نہیں, ایکٹیویٹی. ایکٹیویٹی کیا ہے معلوم ہے؟ کبھی کسی نے آپ کو تکلیف پہنچائی؟ ہاں. یاد ہے؟ ہاں یاد. برا لگا تھا کہ اچھا لگا تھا؟ برا لگا برا. چلو ابھی کے ابھی آپ کے دل میں سے سب یہ وائپ کر دو. کریں گے وائپ؟ ہاں. کہ اللہ کے پاس قیامت کے دن جا کے پھر وہاں دیکھیں گے. ابھی کرنا ہے کہ بعد میں کرنا ہے؟ قیامت کے دن ابھی کرنا ہے. کرنا ہے. آپ سب بچے, آپ لوگ کریں گے نہیں کریں گے؟ کریں گے. کسی نے آپ کو تکلیف پہنچائی ہے, کبھی کچھ برا لگا ہے, آپ کے دل میں ہے ایسا فراؤن بنا ہوا ہے, تو فراؤن کو کیا کریں گے؟ معاف کر دو. کیا کریں گے؟ معاف کر دو. کس کے لیے معاف کرو؟ اللہ کے لیے معاف کرو. پیسے کے لیے؟ نہیں. پیسے ملیں گے آپ کو, 5 روپیز ملیں گے,
10 रुपीज मिलेंगे, कितने रुपीज में माफ करेंगे? 500 रुपीज मिलेंगे तो माफ करेंगे? अगर हम लोग 500 रुपीज माफ करेंगे तो किसके लिए? अल्लाह के लिए। अल्लाह ताला हम लोग को सवाब भी देंगे। यस, दुनिया और आखिरत दोनों का फायदा है अल्हम्दुलिल्लाह। माफ करेंगे? करेंगे, करेंगे। सच सच बोलो, सिर्फ हाँ ऐसे नहीं बोलो क्योंकि यहाँ बैठे हैं आप लोग। माफ करेंगे नहीं करेंगे? करेंगे, करेंगे। पक्का करेंगे? करेंगे, करेंगे। आप सब बच्चे करेंगे तो चलो वाइप करो, चलो वाइप करो। दोनों साइड ओनली स्माइल, दोनों साइड ओनली स्माइल, ओनली स्माइल, नो फ्राउन। करेंगे माफ? करो, माई वाइप करो। आप करेंगे वाइप? दिल में कुछ छोड़ेंगे? किसी के लिए बुरा छोड़ेंगे? नहीं। अगर छोड़ेंगे तो क्या होगा? गुनाह मिलेगा। हमें अल्लाह माफ नहीं करेंगे, आप माफ नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला हमें भी माफ करेंगे। हाँ, माफ करेंगे इंशाल्लाह। हाँ। तो स्माइल। यस। यस, श्योर। यस, श्योर। हाँ, ओनली स्माइल आपके लिए। फ्राउन हटा दें, ओनली स्माइल कर दें। श्योर? दिल को भी साफ कर रहे हैं। हाँ, मंडे और थर्सडे हफ्ते में कितनी बार आता है? मंडे और थर्सडे, मंडे कितनी बार आता है? एक बार। और थर्सडे कितनी बार आता है? एक बार। और मंडे से पहले अगर इंतकाल हो गया तो दिल में सब जमा करके जाएंगे। उससे अच्छा है कि पहले माफ कर दो, ओनली स्माइल। ये था एक छोटा सा लेसन कुरान की आयत और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में। और ये दुनिया की जिंदगी है ऐसी, लोग ऐसा परेशान करते हैं क्योंकि इंसान तो इंसान है। हाँ, सब इंसान एक टाइप के होते हैं। सब इंसान एक टाइप के होते हैं? नहीं, सब अलग अलग होते हैं। सब अलग अलग होते हैं, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता है, होता है प्रॉब्लम। लेकिन क्या करना चाहिए? माफ कर देना चाहिए। हाँ, माफ कर देना चाहिए। अल्लाह से हम दुआ करते हैं, अल्लाह ताला हम सबको अपने दिलों के अंदर से सारी बुराई को, बुक्स को साफ करके, खाली करके, इत्मीनान और सुकून के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक दे, ताकि अल्लाह के पास भी जब पहुंचे तो हमारे भी गुनाह माफ हो गए हो। हाँ, ये आज के इस क्लास में लेसन है। इसे सिर्फ सुनना नहीं है, इस पर एक्शन करना है, अमल करना है इंशाल्लाह, जिंदगी में अप्लाई करना है इंशाल्लाह, आप सब और हम सबको करना है। और ये चीज अभी क्लास खत्म होती है इमीडिएटली आपको साफ दिल करके उठना है यहाँ से। जज़ाकअल्लाह खैर, देखते रहिए हमारा प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।